वालेकुम सर। ये 4 बकरे हैं माशाल्लाह, दो दांत, चारों सींग में है और माशाल्लाह चारों अच्छे झालर वाले खूबसूरत बच्चे माशाल्लाह, टॉप क्लास क्वालिटी में, वज़नदार माशाल्लाह, अच्छा वज़न है सबका माशाल्लाह, बराबर बकरे भी बराबर क्या, दो दांत माशाल्लाह खूबसूरत। मुंह सामने करा इन्हें दे, खूबसूरत बच्चे चारों माशाल्लाह, मुंह दिखाए दे मसाद दे झलवा मसाद। चार चेक करें माशाल्लाह, इनके चेहरे भी चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरत झालर वाले चारों। और तक चारे बकरे खूबसूरत माशाल्लाह, वजनदार। ऐसे